से स्वागत है। और आपको पता ही है इन दिनों मौसम कितना चेंज हो रहा है, तो ज़ुकाम खांसी छींके तो लगा ही रहता है। तो थोड़ी सी अपनी इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग करने के लिए हम लोग एक काढ़ा बना के पीते हैं, है ना। तो वो काढ़ा कैसे बनता है, और ज़ुकाम खांसी वो थोड़ा बहुत जो आपको लगा है वो स्टार्टिंग में ही ठीक कैसे हो जाएगा, उस काढ़े को कैसे बनाया जाता है वो आप देखिए। उसमें क्या क्या चीज़ें डलती हैं वो मैं आपको अभी दिखा देती हूँ। ये मैंने अदरक ली है, 7-8 पत्ते तुलसी के लिए हैं। ये मैंने इलायची ली है, बड़ी नहीं तो 2 छोटी इलायची भी ले सकते हैं। दालचीनी ली है, सौंठ ली है, और मैंने ये सौंफ और मिश्री ली है, लौंग ली है, काली मिर्च ली है, और आधे से भी कम चम्मच मैंने हल्दी का लिया है। ये सारी चीज़ों को मैं मिक्स करके एक बार कूट लेती हूँ। कूटने के बाद मैं इसको 1 गिलास पानी में उबालूंगी, और वो 1 गिलास पानी तब तक उबालते रहना है जब तक वो आधा नहीं हो जाता, ठीक है। मैंने कूट लिया है दरदरा इसको। अब मैं इसमें 1 गिलास पानी डालूंगी और फिर इसको तब तक उबालूंगी जब तक ये पानी आधा नहीं हो जाता, ठीक है। सारा ये डाल के मैं इसे अभी उबालती हूँ, और ये तब तक उबलेगा जब तक ये पानी आधा नहीं हो जाता। देखिए ये उबल के आधा हो चुका है। अब मैं इसको छानने जा रही हूँ। अब मैंने इसको छान लिया है, ठीक है। अब मैं इसमें थोड़ी सी मैं शहद डाल के तभी बच्चों को इसको पीने के लिए दूंगी। जो लोग इसको गरम गरम पी सकते हैं वो तो बहुत अच्छी बात है ना। अगर बच्चे जैसे गरम नहीं पी सकते तो उनको थोड़ा सा गुनगुना करके और इसको दीजिए। इसका स्वाद बिल्कुल बेकार नहीं होता, आराम से, कोई कड़वा टेस्ट नहीं होता, बच्चे पी सकते हैं। और थोड़ा सा हमने शहद मिलाई दी है तो शहद से मिठास आ ही जाएगी और बच्चों को वो चीज़ बहुत अच्छी लगेगी। तो आपका काढ़ा तैयार है।